क्या हाल चाल यार। उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया ही होगा। तो ये कोई गेम प्ले वीडियो नहीं है, हाँ, और ये मैं वीडियो बना रहा हूँ इसलिए क्योंकि तुम्हारे मन में काफ़ी सारे सवाल होंगे, जैसे कि वीडियो क्यों नहीं आई, वीडियो कब आएगी, वीडियो किसकी आएगी, ऐसी काफ़ी सारे। तो सबसे पहली बात, वीडियो क्यों नहीं आई, वीडियो क्यों नहीं आई इसका जवाब खैर मुझे भी नहीं पता। दूसरी बात पता चलो अब वीडियो किसकी आएगी ये तो मुझे भी नहीं पता। बस तुम्हारा ये काम है कि कमेंट करके बता देना कि तुम्हें कौन सी गेम ज़्यादा पसंद है। मैं डाल दूंगा कमेंट में वैसे अमंग अस या माइनक्राफ्ट, क्योंकि दोनों गेम अभी नंबर 1 पे चल रही है। पबजी तो खैर अभी बैन है, प्ले स्टोर में है नहीं, तो अब क्या ही कर सकते हैं। खैर तुम मुझे बता देना कमेंट करके कि तुम्हें कौन सी गेम प्ले वीडियो चाहिए, माइनक्राफ्ट की अमंग अस। और वैसे भी हमने काफ़ी सारी गेम्स खेली हैं, तो अब देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि मेरे आगे भी काफ़ी सारे प्लान हैं। और हाँ, मैं जल्द से जल्द पीसी में स्विच करने वाला हूँ। अभी तो खैर एंड्रॉयड पे मैं सब कुछ करता हूँ और पीसी मेरा भी बिल्ड हो रहा है, तो उसकी टेंशन मत करो, जल्द से जल्द पीसी पे भी स्विच हो जाएंगे। हाँ, बिल्कुल बात याद आई कि मेरा वॉइस रिवील हो गया। सच में भाई, ऐसा वॉइस रिवील किसका देखा होगा जिसको पता ही नहीं कि मेरा वॉइस रिवील हो गया और वो ऐसी वीडियो बनाने बैठ गया। तो भाई हाँ, और मैंने गेम प्ले के सबसे पहले मैं कहा था ये कोई गेम प्ले वीडियो नहीं है, तो फिर भी स्क्रीन पे गेम प्ले चल रहा है, क्योंकि भाई मैं सबकी वीडियो देखता हूँ यार, सारे ऐसे ही करते हैं, फिर नाम भी नहीं करना, क्योंकि भाई मेरे को कोई आइडिया भी नहीं था अभी के लिए, तो ये मैं किसकी वीडियो डालूँ। इसके बाद के लिए काफ़ी सारे प्लान है। तो भाई पीसी पे स्विच होते हैं, मैंने काफ़ी सारी गेम्स खेली, क्योंकि पीसी में ही है, एंड्रॉयड में भी आ जाती, तो पीसी में स्विच करने की ज़रूरत ही ना हो। तो अब क्या होगा मैं खुद नहीं जानता यार। खैर अब गेम प्ले पे ध्यान दे रहे होंगे मेरी बातों में, खैर मुझे तो नहीं लगता गेम प्ले पे ध्यान दे रहे होंगे। तो अब कमेंट करके बताना कि तुम्हें वीडियो किसकी चाहिए। भाई मैं अभी भी बोल रहा हूँ, सच में अगर मैं ऐसी वीडियो डाल दी ना, व्यूज़ तो आने नहीं है, ठीक है ना, लाइक्स आएंगे ना सब्सक्राइबर्स बढ़ेंगे, तो मैं इसलिए तुमसे पूछ रहा था तुम्हें कौन सी ज़्यादा पसंद है गेम। और क्या भाई, चलो मेरे ख्याल से आज के लिए इतना ही। तो हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियोस देखने के लिए, लाइक कर देना, शेयर कर देना, कमेंट कर देना, और मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में।